This conference will now be recorded. जी जनाब, क्या हाल है आपका? खैरियत से? एवरीबॉडी गुड? आवाज आ रही है? Okay, today we will be inshallah concluding the ecological factors, the benefits of ecological sustainability. ये environmental sustainability है, इस word को correct मैंने कल करवाया था आपको. This word is environmental sustainability, not economic sustainability. इसको सही कर लें. Environmental sustainability के impact क्या होते हैं on the overall stakeholders. Stakeholders are an important element of business organizations. Third chapter में पूरा topic आएगा stakeholders के ऊपर. Examination में पूरा एक question आ चुका है stakeholders पे, दो दफा आ चुका है. तो that's an important topic to talk about. कल के लेक्चर से कोई सवाल? एनीथिंग यू वुड लाइक टू आस्क? सस्टेनेबल बिजनेस एनवायरनमेंट कहते हैं ऐसे एनवायरनमेंट को जहाँ पे आपकी जो इकोनॉमी है वो एनवायरनमेंटल फ्रेंडलीनेस से बेहतर हो सके. सस्टेनेबल एनवायरनमेंट इज नोन एज एनवायरनमेंटली फ्रेंडली एक्टिविटीज विच आर एक्चुअली बीइंग कंडक्टेड इन दैट एनवायरनमेंट. इन्हें हम ग्रीन एक्टिविटीज भी कहते हैं, इसलिए हम इस्तेमाल करते हैं ग्रीन एक्टिविटी. ग्रीन एक्टिविटी का मतलब क्या होता है कि आप नेचुरल रिसोर्सेज का इस्तेमाल कम कर रहे हैं. यू आर रिलाइंग मोर ऑन मैन मेड रिसोर्सेज. यू आर ट्राइंग टू रिलाई मोर ऑन
some of the resources in which there is fewer consumption, fewer combustion होती है, like carbon dioxide की output कम होती है, greenhouse gases जो हैं वो आप कम emit करते हैं environment में, so all of these are the ways in which we can actually make our environment more sustainable or we can achieve environmental sustainability. Green business किसे कहते हैं? ये एक short question के तौर पर question आ सकता है paper में. When do we call a business a green business? Green business कहते हैं जब एक business sustainability के principles को incorporate करता है. Sustainability के principles से इससे मुराद ये है कि ऐसी activities में engage होता है जो कि environment को नुकसान कम से कम पहुंचाती है, environmentally friendly product produce करता है in place of non-green products. For example, जैसे battery operated cars जो हैं, they are environmental friendly as compared to fuel powered cars. They are non-green products. Is greener than the traditional competition. अपने competition से बेहतर activities करता है. And has made an enduring कहते हैं lasting commitment की हुई है environmental principles के साथ कि उसपे compromise नहीं करेगा. Profits कम कर होना हो जाए आपके business के जो other mechanisms हैं उसपे आप compromise करने को तैयार हैं, but you will not compromise on environmental principles. तो ये एक business के green होने की निशानी होती है. That's a short question. Environmental friendly business के benefits क्या होते हैं stakeholders को? And how these benefits can actually contribute towards the overall growth of the business. For example, stakeholders ko jo key benefits hain usme kaun kaun se stakeholders hain? Aapke shareholders hain, aapke employees hain, inko fayda hota hai. They will benefit from the continued success of the business. Supplier ko fayda hota hai, supplier aapke sath long term ethical trading agreements mein enter ho jata hai. सप्लायर को भी पता है कि आप एनवायरमेंटली फ्रेंडली प्रोडक्ट प्रोड्यूस करते हैं, सप्लायर विल आल्सो फोकस ऑन द सेम ग्राउंड्स. आपकी गवर्नमेंट को फायदा होता है कि गवर्नमेंट जो है वो डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पे ट्रीटीज साइन कर सकती है. गवर्नमेंट इंटरनेशनल लेवल पे ये क्लेम कर सकती है कि हम एक एनवायरमेंटल फ्रेंडली इंडस्ट्री को प्रमोट करते हैं, टैक्स एंड गवर्नमेंट डेफिनेटली उसके ऊपर फिर टैक्स रेवेन्यू जो है वो भी आपको आपसे इकट्ठा कर सकती है इन टर्म्स ऑफ एनवायरमेंटल ऑब्लिगेशन. सोसाइटी बेनिफिट करती है अगर एनवायरमेंट में बेहतरी आएगी, लोग अच्छी हवा में सांस लेंगे, पीपल वुड हैव हेल्दी लाइफ, पीपल वुड हैव सम बेटर वे ऑफ लिविंग, एम्प्लॉयमेंट बढ़ सकती है. तो बहुत सारे स्टेक होल्डर्स फायदा उठाते हैं बिजनेस की एनवायरमेंटल फ्रेंडलीनेस का. शेयर होल्डर से लेकर सप्लायर से लेकर गवर्नमेंट से लेकर सोसाइटी तक चारों स्टेक होल्डर पे तो हमारे जाकर पूरा एक टॉपिक पढ़ेंगे थर्ड चैप्टर में, तो पूरा एक टॉपिक रहना हमारा. तो स्टेक होल्डर्स वो लोग होते हैं जो वन वे और द अदर किसी ना किसी तरह आपके बिजनेस की एक्टिविटीज से अफेक्ट हो रहे होते हैं. और अगर बिजनेस अपनी एक्टिविटीज को अच्छा करे, बेहतर करे, तो स्टेक होल्डर्स को उसका बेनिफिट होता है, स्टेक होल्डर्स से फायदा भी उठाते हैं. सो दीज आर सम ऑफ द वेज. तो हियर वी कंक्लूड आवर पेस्टल. इन अ नटशेल पेस्टल एनालिसिस जो है इसके अंदर आपने एक ब्रॉडर व्यू लेना है, व्हाट माइट बी द फैक्टर्स, व्हाट माइट बी द की डिटरमिनेंट्स ऑफ बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन डिसीजन मेकिंग, जो उसको इन्फ्लुएंस कर सकते हैं उसके डिसीजन. मार्च 2018 का पेपर है, आई एम नॉट श्योर इफ इट मेरे पास मौजूद है या नहीं है, उसमें नहीं है, एक मिनट, शायद हो, मेरा ख्याल है हमने शायद मार्च का पेपर भी पढ़ा है. This is September 15. This is September 16. Or we can just quickly download that paper. I just want to show you a question on pestle analysis. आपको मैंने एक सवाल दिखाना है पेस्टल एनालिसिस के ऊपर, मैंने कहा हम थोड़ा जल्दी से पेपर में डाउनलोड भी कर लेते हैं. ओके हाँ कैश स्प्रिंग 18
जी, बिल्कुल, कल टेस्ट है आपका, कल अनाउंस है टॉपिक, पेज नंबर हमने कल ही बल्कि पेज नंबर भी डिस्कस किए थे ना, मैनेजमेंट स्किल से लेकर मैक्रो इकोनॉमिक फैक्टर्स तक। तो कल डेफिनेटली आपका टेस्ट है, यू हैव टू प्रिपेयर फॉर दैट। इनफैक्ट कल आप लास्ट टाइम में ही टेस्ट को अटेम्प्ट करेंगे। ओके जी, मार्च 18 का पेपर देखें। अ ब्यूटीफुल क्वेश्चन फ्रॉम पेस्टल एनालिसिस वाज देयर इन दिस पेपर हियर। क्वेश्चन पढ़ें जरा, क्या कहता है आपसे। रीड द स्टेटमेंट, अंडरस्टैंड द क्वेश्चन एंड सी हाउ एग्जामिनर हैज फ्रेम्ड दिस क्वेश्चन फॉर यू पीपल। क्वेश्चन कहते हैं जी, फ्लेवर सम एक यूएस बेस्ड फूड चेन है जिसने वर्ल्ड वाइड इकोनॉमिक रिकॉग्निशन को गेन कर लिया है ड्यू टू देयर यूनिक टेस्ट, एग्जेम्पलरी एम्बियंस, एम्बियंस कहते हैं माहौल को, एग्जेम्पलरी मील आउटस्टैंडिंग एंड इकोनॉमी मील्स। इट इज कंसिडरिंग टू एक्सप्लॉइट एन अपॉर्चुनिटी टू एक्सपैंड इट्स बिजनेस इन द मेजर सिटीज ऑफ जनाटा। कोई मुल्क है जनाटा, उसकी मेजर सिटीज में फ्लेवर सम। इस समय सवाल आता है ना, तो आप एज्यूम आप नामों को ना रिप्लेस कर दें, आइडिया थोड़ा सा क्लियर हो जाए। यू कैन जस्ट यू नो रिप्लेस द नेम्स, लाइक फ्लेवर सम को आप डोमिनेंट करें लेट्स से, और जनाटा को आप पाकिस्तान समझ लें। जनाटा इज अ डेवलपिंग कंट्री, ऑब्वियसली वी आर ऑल्सो डेवलपिंग कंट्री, वेयर डिमांड इज फास्ट फूड इज एवर इंक्रीजिंग। नाउ सी दैट इज सोशियो डेमोग्राफिक फैक्टर। ये हुआ क्या क्लियर? डिमांड फॉर फास्ट फूड इज एवर इंक्रीजिंग, ये सोशियो डेमोग्राफिक फैक्टर। एंड ड्यूरिंग द लास्ट डेकेड लोकल एज वेल एज इंटरनेशनल फास्ट फूड चेन हैव एंजॉयड सब्सटेंशियल प्रॉफिट्स डिस्पाइट वाइडनिंग वेल्थ गैप। दैट इज इकोनॉमिक फैक्टर, ये इकोनॉमिक फैक्टर आ गया, हायर प्रॉफिट्स, ठीक है, इकोनॉमिक फैक्टर है कि मुल्क के अंदर लोगों में पोटेंशियल है कि लोग बाहर जाकर खाना खा रहे हैं। डिस्पाइट द वाइडनिंग वेल्थ गैप्स, अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ, फास्ट फूड हैज गेन इमेंस पॉपुलैरिटी अमंग लोअर एंड मिडिल क्लास। अगेन सोशियो डेमोग्राफिक फैक्टर। सोशल अवेयरनेस ग्रुप्स आर प्रेशराइजिंग हेल्थ मिनिस्ट्री टू रिवाइज पब्लिक हेल्थ पॉलिसी बाय इंट्रोड्यूसिंग स्ट्रिंजेंट रेगुलेशन ऑन फूड इंडस्ट्री। कौन सा फैक्टर है ये, यहाँ पे कौन सा फैक्टर डिस्कस हो रहा है? लीगल, शाबाश, लीगल फैक्टर, दैट इज लीगल फैक्टर, यहाँ पे लीगल फैक्टर डिस्कस हो रहा है। द गवर्नमेंट इज ऑफरिंग टैक्स हॉलीडे टू एनकरेज फॉरेन इंसेंटिव। हाँ जी, कौन सा फैक्टर है? गवर्नमेंट टैक्स ऑफरिंग कर रही है टैक्स हॉलीडे टू एनकरेज फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स, इकोनॉमिक फैक्टर। इंसेंटिव इज स्ट्रॉन्गली बींग अपोज बाय लोकल बिजनेस कम्युनिटी। लोकल बिजनेस कम्युनिटी जो है वो इंसेंटिव को अपोज कर रही है, ठीक है। इन पास्ट फ्यू ईयर्स बल्कि आई गेस दिस इज पोलिटिकल फैक्टर, ये पोलिटिकल फैक्टर में आप इसे फेंगे। इसका वैसे सोल्यूशन देखिएगा कि उसने इसे किस फैक्टर में काउंट किया है। मेरे नज़दीक पोलिटिकल फैक्टर होगा कि गवर्नमेंट जो है वो देखें, जब गवर्नमेंट टैक्स इंसेंटिव देती है तो ये पोलिटिकल फैक्टर में जाता है। रिमेंबर दैट, मैंने पढ़ा था ना, तो दैट माइट बी अ पोलिटिकल फैक्टर, बट स्टिल यू कैन सी द सोल्यूशन एज वेल। जनाटा हैज सीन हाई इन्फ्लेशन रेट, इकोनॉमिक फैक्टर। गवर्नमेंट इज कंसिडरिंग टू रेज मिनिमम वेज बाई 25%, अगेन इकोनॉमिक फैक्टर। एम्प्लॉयमेंट लॉ, बल्कि एम्प्लॉयमेंट लॉ है, लीगल फैक्टर है ये, एम्प्लॉयमेंट लॉ। बर्गर बडी अलीगल लोकल फास्ट फूड चेन, फ्राइड चिक समझ लें, यहाँ की लोकल चेन जो है, इज गेनिंग पॉपुलैरिटी बिकॉज ऑफ इट्स सोशल कॉन्ट्रीब्यूशन, एडवांस टेक्नोलॉजीज, टेक्नोलॉजिकल फैक्टर एंड यूज ऑफ सोशल मीडिया, मोबाइल एप्लीकेशन फॉर प्रमोशन एक्टिविटीज एक्सेट्रा, ठीक है। काफी सारे पेस्टल के कंपोनेंट्स यहाँ कवर हो रहे हैं। आइडेंटिफाई द एनवायरमेंटल फैक्टर रेलेवेंट टू द अबव सिचुएशन एंड ग्रुप देम फॉर पर्पस ऑफ पेस्ट एनालिसिस। वो देखें, आप वो आपसे पेस्ट मांग रहे हैं, पेस्टल नहीं मांग रहे, वो आपसे पेस्ट दो के उसने ऊपर लीगल फैक्टर्स का भी जिक्र किया हुआ, तो लीगल फैक्टर्स को आप पोलिटिकल फैक्टर में डालेंगे। इकोलॉजिकल फैक्टर तो यहाँ पे नहीं कोई नहीं, ठीक है, इकोलॉजिकल फैक्टर का तो यहाँ पे जिक्र ही कोई नहीं हो रहा, तो लीगल फैक्टर्स जो डिस्कस हो रहे हैं उनको फिर आप पोलिटिकल एंड लीगल कर देंगे, ठीक। यू विल डू इट पोलिटिकल एंड लीगल। इट्स अ क्वेश्चन वर्थ 12 मार्क्स, 12 मार्क्स का क्वेश्चन, ठीक है, और 12 नंबरों के सवाल में इसने आपसे एक कंप्लीट क्वेश्चन पूछा है। Now see, how scoring of a question is it is? Do you think it is scoring question? Do you think this question may you can score good?
sorry for the interruption. So that's a that is quite an easy question. इस तरह के सवाल में 12 में से कम से कम 10 मार्क्स आप स्कोर कर ही सकते हैं, ठीक है, प्रोवाइडेड के यू आर अंडरस्टैंडिंग व्हाट इज द मार्क्स. तो उसे सिर्फ कैटेगराइज करने को कहा है. तो आपने सिर्फ क्या करना है, आपने हेडिंग देनी, नीचे आपने बुलेट पॉइंट्स में आपने कैटेगराइज कर देना है सारे क्वेश्चन के पॉइंट्स बारी बारी हर हेडिंग में. किसी में दो आएंगे, किसी में एक आएगा, किसी में तीन आएंगे, डजंट मैटर, ठीक है. इस तरह का एक क्वेश्चन आपको मैं और भी दूंगा प्रैक्टिस के तौर पर. वंस वी आर डन विद tomorrow's test, Thursday or Friday ko inshallah main aapke sath ek question aisa aur share karunga which will help you to even more strengthen your concept of STL. Danji, okay, let's talk about comparative factors. Comparative factors pe aate hain. Nahi kal test hoga to class nahi hogi. Initially at least for few weeks jis din main test announce kiya karunga kyunki hamari mashallah speed jo hai wo bilkul adequate hi hum discuss kar rahe hain to test ka matlab hai ki aap test pe focus karein. और वो फिर क्लास का टाइम डेडिकेट करने का मकसद ये है कि उसी टाइम में आप अटैम्प्ट करके आपका टाइम प्रेशर भी हो और आप उसी टाइम में अटैम्प्ट करके अपलोड भी करें टेस्ट को. अदरवाइज ये होता है ना कि फिर यू पीपल डोंट गेट सीरियस क्योंकि फाइन टेस्ट तो आ गया है, LMS पे डाउनलोड भी हो गया, बस ठीक है दिल करेगा जब टाइम करेगा तब कर लेंगे. तो आई वुड रिकमेंड कि आप उस एक घंटे को यूटिलाइज किया करें, कागज कॉपी सामने रखें, जितना टाइम होता है उतना टाइम आप क्लास से निकालें, उसमें ही आप टेस्ट को अटैम्प्ट करें. हाँ, जब आगे करके इंशाल्लाह जब थोड़ी सी टाइमिंग कंस्ट्रेंट्स बढ़ जाएंगे फिर हाँ, और आप भी थोड़े से ट्यून हो चुके होंगे माशाल्लाह, मैच्योर तो आप सारे अभी भी हैं. अपने ओन पे टेस्ट करना भी अपने आप में एक स्किल है कि कोई आपको डंडे के जोर पे टेस्ट नहीं ले रहा आपसे. तो यू पीपल आर मैच्योर इनफ टू डू दैट. ठीक, ओके जी. कंपैरेटिव फोर्सेस, चार मॉडल्स हैं, हर अटेम्प्ट में एक मॉडल लाजमी आता है. एग्जामिनर का हॉट फेवरेट टॉपिक है ये वाला पूरे का पूरा मॉडल जो है. माशाल्लाह अभी तक सिर्फ एक ऐसी अटेम्प्ट गुजरी है जिसमें से कोई मॉडल नहीं आया, और वो यही अटेम्प्ट थी. ये मार्च 18 की अटेम्प्ट थी कि एग्जामिनर ने क्वेश्चन पे क्वेश्चन कर दिया था रादर देन पुटिंग अ क्वेश्चन ऑन एनी ऑफ दीज मॉडल. ठीक है, एग्जामिनर हैड पुट अ क्वेश्चन ऑन क्वेश्चन रादर देन पुटिंग अ क्वेश्चन ऑन दिस पर्टिकुलर टॉपिक. ठीक है, तो ऑर्गेनाइजेशंस के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट होता है कि वो किस तरह से अपनी एक्टिविटीज को मैनेज करती हैं, हैंडल करती हैं इन टर्म्स ऑफ आइडेंटिफाइंग the SWOT analysis in terms of determining the right strategy, comparative strategy, value chain, knowing what value are they creating and how they can add more value. Benefits of environmental sustainability. देखें shareholders जो होते हैं यहाँ पे stakeholders जो होते हैं यहाँ पे ये इससे फायदा उठाते हैं. इसमें हमने डिस्कस किया है कि businesses जो हैं ये green होते हैं. green business ऐसे businesses को कहते हैं जो कि एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी के प्रिंसिपल्स को अडॉप्ट करें, जो कि एनवायरमेंटली फ्रेंडली प्रोडक्ट प्रोड्यूस करें, जो कि अपने ट्रेडिशनल कंपेटिटर्स से ज़्यादा एफिशिएंट हो ग्रीन एक्टिविटीज़ में. ग्रीन एक्टिविटी का मतलब ये होता है कि आप कुछ ऐसा कर रहे हैं जिससे एनवायरमेंट पे उसका इम्पैक्ट मिनिमल है. यू आर डूइंग समथिंग दैट हैज़ रिड्यूस्ड इफेक्ट ऑन द एनवायरमेंट. फॉर एग्जाम्पल, एक होंडा अगर पाकिस्तान में बैटरी पावर कार बनानी शुरू कर दे तो होंडा विल बी एनवायरमेंटली सस्टेनेबल ऑर्गेनाइजेशन एंड दैट प्रोडक्ट इज नोन एज एनवायरमेंटली फ्रेंडली प्रोडक्ट. ठीक है, बेनिफिट्स क्या होते हैं शेयर होल्डर को? चार मेन स्टेक होल्डर्स हैं, शेयर होल्डर्स, सप्लायर्स, कस्टमर एंड द गवर्नमेंट एंड सोसाइटी. ऑब्वियसली शेयर होल्डर्स के प्रॉफिट बढ़ेंगे, सप्लायर्स के आपके साथ लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप्स बढ़ेंगे, गवर्नमेंट डिफरेंट ट्रीटीज साइन कर सकती है, गवर्नमेंट का ट्रस्ट बढ़ेगा अपनी इंडस्ट्रीज के अंदर, और सोसाइटी एक अच्छी आबो हवा में सांस ले सकेगी, एनवायरमेंटल इंप्रूवमेंट्स मिलेगी सोसाइटी को. ऑल ऑफ दीज आर द की बेनिफिट्स थ्रू विच वी कैन एक्चुअली इम्प्रूव द जेनेरिक नोशन ऑफ एनवायरमेंट ऑफ ऑर्गेनाइजेशन ऑफ अ कंट्री. ओके, सो लेट्स जंप ऑन SWOT एनालिसिस. अच्छा, पेपर में SWOT पे कभी भी नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन नहीं आएगा, सिचुएशनल क्वेश्चन आएगा. सिचुएशन दीजिएगी और कहा जाएगा कि SWOT कंडक्ट करें. ठीक है, SWOT एनालिसिस जब आप सॉर्ट कर रहे हैं तो आपने मेक श्योर करना है कि सीक्वेंस ही शेयर करना, मतलब आपने किस स्ट्रेंथ दिया है, वीकनेस दिया है, ऑपर्चुनिटी या थ्रेट अलग अलग. ठीक है, सीक्वेंस है सुबह स्ट्रेंथ वीकनेस ऊपर आती है, ऑपर्चुनिटी थ्रेट से नीचे आती है. ठीक है, पहली रो जो है ये इंटरनल होती है,
दूसरी डोज जो है एक्सटर्नल होती है, पहली डोज जो है ये कंट्रोलेबल होती है, दूसरी डोज जो है ये अनकंट्रोलेबल होती है, कंट्रोल नहीं कर सकते। अपॉर्चुनिटीज एंड थ्रेट्स कैन नॉट बी कंट्रोल, स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेसेस दे आर इंटरनल, दे कैन बी कंट्रोल। मेरी वॉइस क्लियर है ना? जस्ट अ मोमेंट, लेट मी जस्ट चेक इट, वेट अ मिनट। अब बेहतर है कुछ? इज इट बेटर? ओके चलो फिर। जी अब बेहतर हो रही है? चलो ग्रेट। एक्चुअली वो आई जस्ट रियलाइज के माइक्रोफोन जो है ना वो कनेक्टेड नहीं था सिस्टम के साथ, तो लैपटॉप की जो अपना जो इसका माइक है वो काम कर रहा था, इट वॉज वर्किंग इट सेल्फ। मैं बता रहा था कि SWOT एनालिसिस के अंदर यू हैव स्ट्रेंथ्स, यू हैव वीकनेसेस, यू हैव अपॉर्चुनिटीज एंड यू हैव थ्रेट्स। स्ट्रेंथ्स और वीकनेसेस जो हैं एक इदारे की इंटरनल होती हैं, अपॉर्चुनिटीज और थ्रेट्स जो हैं ये एक इदारे के एक्सटर्नल होते हैं। किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए अपनी स्ट्रेंथ्स और अपनी वीकनेसेस को मैनेज करना बहुत इंपॉर्टेंट है, अदरवाइज दे विल नॉट बी एबल टू हैव अ बेटर मार्केट पोजिशन, इनडीड दे आर गोइंग टू लूज देयर मार्केट शेयर। तो पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से बेसिकली इसका एक जो कॉन्सेप्ट है वो ये है कि फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव अ पोजिशन एनालिसिस। लाइक एनवायरमेंटल एनालिसिस के अंदर हम क्या करते हैं, हम एक पोजीशन एनालिसिस करते हैं, वो भी मैं आपको ट्री सा बनाकर दिखाता हूँ। और पोजीशन एनालिसिस जो है दे लाइक लुक एट दिस ट्री, देयर इज अ प्रोसेस व्हाट वी डिस्कस्ड, एनवायरमेंटल स्कैन। हम एनवायरमेंटल स्कैन करते हैं। एनवायरमेंटल स्कैन में हम दो चीज़ें करते हैं बेसिकली, एक होता है एनवायरमेंटल एनालिसिस जो हमने चैप्टर के शुरू में बात की थी, जिसमें हम क्या करते हैं अपॉर्चुनिटीज और थ्रेट्स को एक्सप्लोर करते हैं। एनवायरमेंटल एनालिसिस गिव अस अपॉर्चुनिटीज एंड थ्रेट्स। इसके साथ साथ एक होता है पोजीशन एनालिसिस। पोजीशन एनालिसिस से ये हमारा इंटरनल होता है, दिस इज इंटरनल, दिस इज एक्सटर्नल। पोजीशन से हम एक्सप्लोर करते हैं अपनी स्ट्रेंथ और अपनी वीकनेसेस, तो कलेक्टिवली इसे हम SWOT एनालिसिस कहते हैं, दैट इज नोन एज SWOT एनालिसिस। सो एनवायरमेंटल स्कैन का एक पोर्शन अभी हमने डिस्कस किया, हमने पेस्टल के थ्रू डिस्कस किया, वी हैव टॉक्ड अबाउट इट थ्रू पेस्टल। हमने पेस्टल के थ्रू डिस्कस किया कि हमारी अपॉर्चुनिटी हमारी स्ट्रेंथ से हो सकते हैं, बट नाउ वी आर मोर कंसर्न अबाउट कि हमारी स्ट्रेंथ हमारी वीकनेस क्या है। So this is a tree through which you can understand that how firms conduct an environmental scan, which is comprised of two important components. Environmental analysis hota hai aur humare paas position analysis hota hai. Environmental analysis jo hai
ये पहला भी हम करके आ चुके हैं अभी तक, टेक्सचुअल एनालिसिस, एनवायरमेंटल एनालिसिस। एनवायरमेंटल एनालिसिस जिस वन ये हम अभी तक करके आ चुके हैं ना, टेक्सचुअल का मॉडल यहाँ अप्लाई किया हमने। अब हम डिस्कस करेंगे पोजिशन एनालिसिस को इसके साथ मिला के, तो कलेक्टिवली दैट वुड बी नोन एज एनवायरमेंटल स्कैनिंग प्रोसेस। इस पूरे को हम फिर एनवायरमेंटल स्कैनिंग का नाम देते हैं, और इसे नोन एज स्ट्रेटेजिक एनालिसिस, इसे हम स्ट्रेटेजिक एनालिसिस भी कहते हैं। स्ट्रेटेजिक एनालिसिस कह लें, एनवायरमेंटल स्कैनिंग कह लें, दोनों लेवल्स पे ये नाम जो है हम यूज कर सकते हैं। नहीं, पेस्टल इज अ कंपोनेंट ऑफ स्ट्रेटेजिक एनालिसिस। पेस्टल से निकलने वाले जो आउटकम्स हैं दे आर पार्ट ऑफ स्वॉट एनालिसिस। देखें, पेस्टल अपने आप में कुछ नहीं है। पेस्टल क्या बता रहा है? आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा ना कि गवर्नमेंट की पॉलिटिक्स कैसी है, मतलब एक मुल्क की इकोनॉमिक सिचुएशन कैसी है, एक मुल्क के अंदर सोशियो डेमोग्राफिक सिचुएशन कैसी है। पेस्टल यही इन्फॉर्मेशन दे रहा है ना आपको। पेस्टल इज जस्ट टेलिंग यू दैट व्हाट आर द, हाँ, स्ट्रेटेजिक मीन्स लॉन्ग टर्म एग्जैक्टली। तो पेस्टल सिर्फ आपको ये इन्फॉर्मेशन दे रहा है कि एक इकोनॉमी के अंदर या एक कंट्री के अंदर ऑल ऑफ दीज फैक्टर्स हाउ आर दे इंटर रिलेटेड, हाउ दे वर्क, हाउ दे ऑपरेट। ठीक है, पेस्टल से आपको सिर्फ यही इन्फॉर्मेशन मिल रही है ना कि एक कंट्री के अंदर इकोनॉमिक अपना, लेकिन पेस्टल से हासिल होने वाले जो पॉइंट्स हैं उनसे आप डिसीजन क्या ले रहे हैं, दैट्स इंपॉर्टेंट। इधर दैट्स एन अपॉर्चुनिटी फॉर यू और दैट मे बी अ थ्रेट फॉर यू फॉर अ बिजनेस। क्या वो अपॉर्चुनिटी है या क्या वो थ्रेट है? मतलब अभी जो हमने केस देखा, अगेन ये देख रहा, जस्ट लुक एट दिस केस व्हाट वी हैव जस्ट सीन। ये सवाल देखें जरा, वैसे इम्पॉर्टेंट ये देखें। फ्लेवर सम एक यूएस बेस्ड फास्ट फूड चेन है जो कि पाकिस्तान में आना चाह रही है, लेट्स से, ठीक है। पाकिस्तानी गवर्नमेंट जो है वो टैक्स हॉलीडे ऑफर कर रही है फॉरेन इन्वेस्टमेंट के लिए। सो एज अ पॉइंट ऑफ पेस्टल, तो ये तो पॉलिटिकल फैक्टर है ना कि गवर्नमेंट टैक्स इंसेंटिव देना चाह रही है, लेकिन फ्लेवर सम के लिए ये क्या है? अपॉर्चुनिटी है। परफेक्ट, फॉर फ्लेवर सम दिस इज एन अपॉर्चुनिटी। तो बेसिकली पेस्टल इज अ टूल, और पेस्टल से निकलने वाली इंफॉर्मेशन को हम यूज करते हैं एज एन अपॉर्चुनिटी और अ थ्रेट। ये पॉइंट क्लियर हो रहा है? पेस्टल को हम एज अ टूल यूज करते हैं जिससे हम एनवायरमेंट को स्कैन करते हैं, ठीक है। नहीं, ये बुक का पेज नंबर नहीं बेटा, तो पेपर है, दिस इज एग्जामिनेशन। बुक का पेज नंबर क्या यार बताओ, दिस इज 65। बुक में हम 65 पेज नंबर, ठीक है, हाँ जी, स्वॉट एनालिसिस में 65 पेज नंबर। मैं क्लास शुरू होने से पहले व्हाट्सएप पे इसलिए टॉपिक अनाउंस किया करता हूँ कि आप किताबें 10 मिनट पहले खोल लिया करें। देयर इज अ रीजन बिहाइंड अनाउंसिंग द टॉपिक। एक तो ये कि थोड़ा सा आपको मोटिवेट करना होता है, और दूसरा ये आपको थोड़ा सा कॉन्शियस करना होता है कि आज तो इंपॉर्टेंट चीज पढ़ाई जाएगी, और तीसरा इंपॉर्टेंट पर्पज ये होता है कि आप अपने आप को थोड़ा सा फाइन ट्यून कर लिया करें बिफोर द क्लास स्टार्ट, ठीक है। So that is what I expect from everybody. तो SWOT analysis जो है आपका, ये determine करता है कि आपकी opportunities क्या हैं, आपकी threats क्या हैं, आपकी weak। अब जैसे burger buddy की यहाँ पे मिसाल, तो burger buddy जो है वो threat है, that's a threat to flavor sum, ठीक है। वो flavor sum के लिए एक threat है क्योंकि वो उसका competition है, and the way they are using technology, exactly that's the competition. The point is कि SWOT analysis basically एक टूल है स्ट्रेटेजिक एनालिसिस का, जिसमें कुछ कंपोनेंट आपके एनवायरमेंटल स्कैनिंग से आ रहा है, अपॉर्चुनिटी और थ्रेट से आ रहा है, और कुछ कंपोनेंट जो है इसके अंदर पोजीशन एनालिसिस से आ रहा है। सो कंपोनेंट इज कमिंग फ्रॉम एनवायरमेंटल एनालिसिस स्कैनिंग, एंड अ कंपोनेंट इज कमिंग फ्रॉम पोजीशन एनालिसिस एज वेल। सो दैट इज हाउ इट वर्क्स, एंड दैट इज हाउ द डिटेल्स ऑफ SWOT एनालिसिस। तो पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से SWOT आपको कंडक्ट करने को कहा जाएगा, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से SWOT आपको जो है वो कंडक्ट करने को कहा जाएगा। स्ट्रेंथ क्या है? इंटरनल स्ट्रेंथ है दैट कम फ्रॉम द रिसोर्सेज ऑफ द एंटिटी। वीकनेसेस आपकी इंटरनल वीकनेसेस हैं, डेफिनेटली दे ऑल्सो कम फ्रॉम द रिसोर्सेज, इंटरनल हैं। अपॉर्चुनिटीज आर द एक्सटर्नल एनवायरमेंटल फैक्टर्स जिन्हें आपने एक्सप्लॉइट करना होता है, जो आपको स्ट्रेटेजिक एडवांटेज दे सकते हैं, और थ्रेट्स भी एक्सटर्नल फैक्टर्स हैं जो एडवर्स रिस्क क्रिएट करते हैं आपके प्रॉस्पेक्ट्स के लिए, फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट्स के लिए। तो SWOT एनालिसिस को हम थ्रू की फॉर्म कहते हैं, प्लस का बड़ा सा साइन,
जैसे कि उसी फॉर्म में प्रेजेंट करते हैं। और ये एक स्वॉट कंडक्ट किया गया एक फार्मास्यूटिकल कंपनी का एग्जांपल के तौर पे। दिस इज अ स्वॉट एनालिसिस, एक्चुअली कंडक्टेड स्वॉट एनालिसिस ऑफ अ फार्मास्यूटिकल कंपनी। एक फार्मास्यूटिकल कंपनी की स्ट्रेंथ क्या हो सकती है? तो उसका रिसर्च नॉलेज एक्सटेंसिव है, दे हैव हाईली स्किल्ड साइंटिस्ट एंड वर्कफोर्स, दे हैव वेरी हाई इन्वेस्टमेंट इन एडवांस इक्विपमेंट, दे हैव पेटेंट्स ऑफ 6 प्रोडक्ट्स, 6 प्रोडक्ट्स के पेटेंट्स हैं जो कोई और प्रोड्यूस नहीं कर सकते, सिर्फ ये प्रोड्यूस कर सकते हैं। सो दैट इज देयर स्ट्रेंथ। इनकी वीकनेसेस क्या हैं? दे आर वेरी स्लो इन प्रोग्रेसिंग विद रिसर्च प्रोजेक्ट्स, नए प्रोडक्ट्स में बहुत स्लो हैं। पुअर रिकॉर्ड ऑफ कन्वर्टिंग रिसर्च प्रोजेक्ट्स इनटू न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट, रिसर्च प्रोजेक्ट्स को नए प्रोडक्ट्स में कन्वर्ट करने का इनका रिकॉर्ड भी काफ़ी पुअर है, काफ़ी पैथेटिक है। रिसेंट इंक्रीज इन लेबर टर्नओवर, अभी रिसेंटली इनकी लेबर टर्नओवर काफ़ी बढ़ गई है। ये इनकी वीकनेसेस हैं जिनको ओवरकम करना है। अपॉर्चुनिटीज क्या हैं इनके लिए? स्ट्रॉन्ग ग्रोथ है टोटल मार्केट डिमांड में, बहुत सारी साइंटिफिक डिस्कवरीज जो हैं वो अभी तक टैप नहीं की गई जो कि अभी टैप होनी बाकी हैं। लेबर टर्नओवर कहते हैं कि कितने एम्प्लॉयज कंपनी को छोड़ के जा रहे हैं, कितने अच्छे अच्छे लोग कंपनी को छोड़ रहे हैं, इसे हम टर्नओवर रेट कहते हैं। अगर एक कंपनी के एक साल में 50 एम्प्लॉयज छोड़ गए हैं तो उसका टर्नओवर रेट जो है दैट इज 100 में से फॉर एग्जांपल, तो दैट इज 50%। ठीक है, इफ 50 पीपल हैव लेफ्ट द कंपनी आउट ऑफ 100, देयर टर्नओवर रेट इज 50%। लेबर टर्नओवर मींस हाउ मेनी पीपल आर लीविंग द ऑर्गेनाइजेशन, हाउ मेनी पीपल आर क्विटिंग द जॉब्स। थ्रेट्स कहते हैं समथिंग दैट हैज अ नेगेटिव इम्पैक्ट। जी प्रैक्टिकली भी इस तरह ही प्रेजेंट होता है। एग्जैक्टली प्रैक्टिकली भी इसको आपने उसी फॉर्म में प्रेजेंट करना होता है। तो एक सफ़े के ऊपर आप लाइन ड्रॉ कर देते हैं और उसको आप फिर, या फिर अगर आपने वर्ड भी ड्रॉ करना तो यू कैन जस्ट ड्रॉ टेबल, फॉर एग्जांपल आप एक टेबल ड्रॉ कर देते हैं। लाइक अगर आपने एमएस वर्ड भी करना है ड्रॉ, तो मैं अगर दिखाऊँ आपको वर्ड, अपने लैपटॉप पर क्लास लेने का फ़ायदा ही होता है, यू नो where is the things placed. You can draw simply a table. आप एक table draw कर सकते हैं 2x2 का। ठीक है, इधर आपकी strengths हैं, bullets में ले आए इनको, इधर आपकी weaknesses हैं, इधर आपकी अपॉर्चुनिटीज हैं और इधर आपके थ्रेड्स। तो ये भी एक क्रूसीफॉर्म ही कहलाता है। टेबल भी जो है एक किस्म का क्रूसीफॉर्म होता है। ठीक, नीचे आप बुलेट्स में या नंबर्स में आप, दिस इज हाउ यू कैन गो अबाउट इट, जितने मर्जी जो भी हैं। इसी तरह वीकनेस आ जाएंगी, अपॉर्चुनिटी और थ्रेड्स आ जाएंगे। हाँ बिल्कुल, अगर आपने इतना प्रेजेंट ना किया तो इसके ऊपर इम्पैक्ट आएगा ना डेफिनेटली। और आई डोंट थिंक सो, वैसे मेरा नहीं ख्याल कि आना चाहिए, लेकिन नॉर्मली जब हम किसी रिपोर्ट में सॉर्ट को प्रेजेंट करते हैं तो हम उसे टेबल की शक्ल में करते हैं। व्हेनेवर वी प्रेजेंट सॉर्ट एनालिसिस कंडक्टेड इन अ रिपोर्ट, एक फॉर्मल रिपोर्ट में जब हम सॉर्ट प्रेजेंट करते हैं तो हम उसको टेबल की फॉर्म में ही प्रेजेंट करते हैं। ठीक, सो अगर एग्जामिनर ने आपको उसी फॉर्म बना के दी हुई है तो ज़रूर पंगा लेना है अपने एग्जामिनर से, लेट इट बी लाइक दिस। ठीक है, अगर ऐसा क्वेश्चन आता है तो ऐसे ही प्रेजेंट करें। एक्सपेरिमेंट क्यों करना है आपने? व्हाई डू यू वांट टू डू सम एक्सपेरिमेंट? ओके, सो सॉर्ट एनालिसिस बेसिकली आपको अपनी कंपेटिटिव पोजीशन समझने में हेल्प करता है। यू कैन वेरी क्लियरली अंडरस्टैंड द कंपेटिटिव पोजीशन, ठीक है, ऑफ द कंपनी ड्यू टू सॉर्ट एनालिसिस। ये मैं ऐसे बीच में हल्की फुल्की आपसे ह्यूमर कर लेता हूँ, जस्ट टू कीप यू पीपल एक्टिव एंड अलाइव। आई होप मेरे ह्यूमर का माइंड नहीं करते होंगे आप लोग। अगर किसी को मेरी बात ग्रां गुजरती है तो प्लीज़ मुझे बता दिया करें। ओके ग्रेट, थैंक यू सो मच फॉर जनरॉसिटी। तो बेसिकली कंपेटिटिव पोजीशन से, ये अभी हम आगे जाके माइकल पोर्टर को पढ़ते हैं। माइकल पोर्टर एक बड़ा मशहूर नाम है। माइकल पोर्टर कहता है, हाँ एग्जैक्टली, अब देखें ना, थ्योरी पढ़ रहे हैं हम और थ्योरी पढ़ते पढ़ते हम इतना, और फिर वो भी थ्योरी भी हम पढ़ रहे हैं एक वर्चुअल सेटिंग में वेयर वी पीपल कांट सी ईच अदर। अगर मैं अपना कैमरा ऑन करूँ तो शायद आप लोग तो मुझे सारे देख लेंगे, लेकिन आपके इंडिविजुअल कैमरा के थ्रू वो मेरी स्क्रीन फिर काफ़ी हैफेड हो जाएगी। तो एटलीस्ट वो एट टाइम्स आई ऑल्सो ओपन द कैमरा, बट स्टिल डिपेंड्स के वो हम किस डिबेट में हैं इस वक्त। द पॉइंट इज के चूँकि थ्योरी पढ़ रहे हैं तो थ्योरी को पढ़ते हुए फिर मोनोटनी आ जाती है,
और मोनोटनी इज समथिंग विच इज नॉट गुड विच इज बैड. तो मोनोटनी को ओवरकम करने के लिए फिर हम इसको मिनिमाइज करते हैं, वी ट्राई टू मिनिमाइज दिस मोनोटनी. सो माइकल पोर्टर कहता है कि अगर एक इदारे के पास कंपेटिटिव स्ट्रेटजी या कंपेटिटिव पोजीशन स्ट्रांग है तो उसके रिटर्न्स बेहतर होंगे एज कम्पेयर टू देयर कंपेटिटर्स. नाउ व्हाट इज ये, क्या बला है, व्हाट इज कंपेटिटिव पोजीशन और ये किस चिड़िया का नाम है, ये किस बला का नाम है, इसके ऊपर फिर माइकल पोर्टर जो है वो काफ़ी लंबी चौड़ी बहस करता है अपने जेनेरिक स्ट्रेटजी मॉडल के अंदर. माइकल पोर्टर कहता है कि एक इदारे की जो कंपेटिटिव स्ट्रेटजी है वो उसकी कंपेटिटिव पोजीशन को इम्प्रूव करने में हेल्प करती है. द बेटर पोजीशन यू वुड हैव, द बेटर स्ट्रेटजी यू वुड हैव, द बेटर पोजीशन यू वुड हैव. माइकल पोर्टर के मुताबिक, माइकल पोर्टर बड़ा मशहूर नाम है, प्रोफेसर माइकल पोर्टर साहब, 1980s में इन्होंने बहुत काम किया स्ट्रेटजी के ऊपर, कंपेरेटिव स्ट्रेटजी के ऊपर. इन्होंने बहुत सारी किताबें लिखी, इन्होंने 3 ऐसी रिनाउंड थेरीज प्रेजेंट की दुनिया को जो आज तक बड़ी कामयाब हैं, वैल्यू चेन, जेनेरिक स्ट्रेटजी एंड 5 फोर्सेज. और यही तीनों थेरीज अभी हमने पढ़नी है बारी बारी, मॉडल्स कह लें, थेरीज कह लें, व्हाट्स एवर. माइकल पोर्टर जो है दैट हैज एन इम्पॉर्टेंट कॉन्ट्रीब्यूशन टूवर्ड्स द बिजनेस कंपेटिटिव पोजिशन. माइकल पोर्टर कहते हैं कि कंपेटिटिव स्ट्रेटजी जो होती है, नहीं कंपेरेटिव पोजिशन कहते हैं, नहीं कंपेरेटिव पोजिशन का आउटकम होता है हायर प्रॉफिट. कंपेरेटिव पोजिशन कहते हैं अ कंपनी डूइंग समथिंग बेटर देन इट्स कंपेरेटर, ये उसकी कंपेरेटिव पोजिशन है. एंड वेन यू डू समथिंग बेटर देन योर कंपेरेटर्स, डेफिनेटली यू मेक हायर प्रॉफिट देन योर राइवल फर्म्स. कंपेरेटिव पोजिशन का मतलब ये होता है कि यू आर सुपीरियर देन अदर्स, ओके, आप दूसरों से बेहतर हैं. देखिए ना, आपके पास फॉर एग्जाम्पल वर्चुअल लर्निंग में और ऑप्शन भी होंगी, आपके पास अपने अपने शहरों में और इंस्टीट्यूट्स भी होंगे जो सीए पढ़ा रहे हैं, बट यू हैव चोजन ऑल द वे वर्चुअल क्लासेस ऑफ पैक. दिस इज बीइंग दैट पैक माइट हैव सम कंपेटिटिव पोजीशन, सम सुपीरियरिटी ओवर देयर कंपेटिटर्स, नंबर वन. एंड दिस कंपेटिटिव पोजीशन विल देन अफेक्ट द प्रॉफिटेबिलिटी ऑफ पैक, विल देन अफेक्ट द प्रॉफिटेबिलिटी ऑफ पैक. तो ये बेसिकली जो फिनोमेना है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है. तो सिर्फ कंपेटिटिव पोजीशन का होना इंपॉर्टेंट नहीं है, उसको ट्रांसलेट करना हायर प्रॉफिट्स में ये भी इंपॉर्टेंट है. बहुत सारे ऐसे इदारे होते हैं जिनके पास कंपेटिटिव पोजीशन तो होती है बट दे आर अनएबल टू ट्रांसफॉर्म इट इनटू प्रॉफिटेबिलिटी. माइकल पोर्टर ये कहते हैं, ये पढ़ेंगे, माइकल पोर्टर कहते हैं कि कंपनी के जो प्रॉफिट्स हैं वो दो फंडामेंटल चीज़ों पर डिपेंड करते हैं. पहला, जिस इंडस्ट्री में आप ऑपरेट कर रहे हैं वो इंडस्ट्री कितनी अट्रैक्टिव है. लेकिन सारी इंडस्ट्रीज हैं ये इक्वल अपॉर्चुनिटीज नहीं देती प्रॉफिटेबिलिटी की. कुछ इंडस्ट्रीज बड़ी कामयाब होती हैं, कुछ इंडस्ट्रीज थोड़ी वीक होती हैं, डिपेंड करता है किस इंडस्ट्री में आप ऑपरेट कर रहे हैं. तो फर्स्ट ऑफ ऑल योर कंपेरेटिव पोजीशन डिपेंड्स ऑन द इंडस्ट्री यू आर ऑपरेटिंग इन. ठीक है, आपकी कंपेरेटिव पोजीशन जो है वो आपकी इंडस्ट्री पर डिपेंड करती है जिसमें आप ऑपरेट कर रहे हैं, नंबर वन. और नंबर टू, आप जिस भी इंडस्ट्री में ऑपरेट कर रहे हैं उसके अंदर आपकी पोजीशन क्या है. पहली चीज़ तो ये कि इंडस्ट्री कितनी अट्रैक्टिव है एज अ होल. पाकिस्तान के अंदर फास्ट फूड चेन, फास्ट फूड इंडस्ट्री वैसे ही बड़ी अट्रैक्टिव है, कोई भी आएगा थोड़ा बहुत बिजनेस तो ले ही लेगा, बड़ी अट्रैक्टिव इंडस्ट्री है, कोई भी आएगा थोड़ा बहुत प्रॉफिट तो बना ही लेगा. हाँ, सीमेंट की मिसाल ले लो. लेकिन अगर एक इंडस्ट्री अट्रैक्टिव नहीं है लेकिन उस इंडस्ट्री में आपकी कंपेरेटिव पोजीशन बड़ी स्ट्रांग है तो आप फिर भी प्रॉफिटेबल होंगे. मिनरल वाटर ले लें. अब मिनरल वाटर, बॉटल्ड वाटर की जो इंडस्ट्री है ये काफ़ी हद तक सैचुरेट कर चुकी है, इट हैज़ सैचुरेटेड. अब कोई नया अगर इदारा आके प्लांट लगाए बॉटल्ड वाटर में तो वो इतना जल्दी कामयाब नहीं हो पाएगा, दैट वुड नॉट बी यू नो मच सक्सेसफुल. लेकिन नेस्ले अभी तक प्रॉफिट इन्जॉय कर रहा है क्योंकि नेस्ले की कंपेरेटिव पोजिशन स्ट्रॉन्ग है. ठीक है ना, तो पोजिशन डिटर्मिन करती है दैट वेदर योर प्रॉफिट वुड बी अबव और बिलो द इंडस्ट्री एवरेज. आपके प्रॉफिट इंडस्ट्री की एवरेज से ज़्यादा होंगे या कम होंगे, ये अहम मुमकिन है. रीड दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. ये अहम मुमकिन है कि एक इंडस्ट्री अनफेवरेबल है बट यू हैव स्ट्रॉन्ग पोजीशन इन द इंडस्ट्री. ये अहम मुमकिन है कि एक इंडस्ट्री ओवरऑल फेवरेबल नहीं है लेकिन आपकी जो पोजीशन है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है इंडस्ट्री के अंदर. ठीक है, आपकी पोजीशन काफ़ी स्ट्रॉन्ग है. एग्जैक्टली. देखिए ना, आप शुरू में इंडस्ट्री बड़ी अट्रैक्टिव थी, अब आहिस्ता आहिस्ता सैचुरेशन हो रही है. अभी सैचुरेशन में वही इदारा अपने आप को सस्टेन करेगा जो कंपेरेटिव पोजीशन बरकरार रखेगा.
शुरू शुरू में मार्केट ग्रो कर रही थी ना, सैचुरेशन नहीं थी, नए नए कस्टमर्स ऐड हो रहे थे, फिर कुछ इंसिडेंट्स हुए, कुछ हादसात हुए, ऊबर के, क्रीम के, कुछ इस तरह के इवेंट्स हुए, कस्टमर लॉस्ट ट्रस्ट इन इट. तो अब आहिस्ता आहिस्ता उनके लिए सैचुरेशन होती जा रही है, एंड नाउ एज सून एज द सैचुरेशन इज गोइंग टू बी देयर, द चैलेंज इज गोइंग टू ग्रो हायर. चैलेंज बढ़ जाएगा इनके लिए, ये कैसे सस्टेन करें अपने आप को, हाउ आर दे गोइंग टू सस्टेन दैम. ठीक है ना. माइकल पोर्टर कहते हैं कि कंपेटिटिव, यहाँ पे हम एक टर्म डिफाइन करते हैं कंपेटिटिव एडवांटेज, इस पर हम आज की डिबेट को क्लोज करेंगे. कंपेटिटिव एडवांटेज कहते हैं उस एडवांटेज को जो एक फर्म के पास होता है ओवर इट्स कंपेटिटर, जिसकी बेस पे आप ग्रेटर रिटर्न हासिल करते हैं एक इंडस्ट्री के अंदर. कंपेटिटिव एडवांटेज, हाँ मतलब वो तो खैर सर्वाइवल है ना, दैट इज सर्वाइवल, दैट इज नॉट कंपेटिटिव पोजीशन. आप नहीं, ये सर्वाइवल होता है, इसे कंपेटिटिव पोजीशन नहीं कहते. जो आप एग्जांपल दे रहे हैं ना नवीद, दिस इज सर्वाइवल. नटशेल में सर्वाइव तो करना ही करना है ना, अगर सर्वाइव ही नहीं करेंगे, मार्केट की नीड के मुताबिक अपने आप को अपडेट ही नहीं करेंगे, तो फिर काम कैसे चलेगा. सर्वाइवल पहले होता है, फिर पोजीशनिंग होती है, फिर प्रॉफिटेबिलिटी होती है. अगर सर्वाइव ही नहीं कर रहे तो अपने आप को कंपेटिटिवली पोजीशन कैसे करेंगे. अगर अपने आप को कंपेटिटिवली पोजीशन ही नहीं कर रहे तो फिर प्रॉफिट कैसे अर्न करेंगे. आ रही है ना बात समझ में. तो सर्वाइवल तो बुनियाद है, यू हैव टू सर्वाइव, यू हैव टू यू नो. हाँ, पहले तो आपने सर्वाइव करना है ना एक इंडस्ट्री के अंदर. सर्वाइवल की बुनियाद ये है कि आपने अप्रोप्रिएट प्रोडक्ट्स ऑफर करने हैं, अप्रोप्रिएट कस्टमर को टारगेट करना है, आपने अप्रोप्रिएट मैकेनिज्म्स को इंड्यूस करना है. दैट इज हाउ यू सर्वाइव, दैट इज हाउ यू अचीव योर यू नो सर्टेन लेवल ऑफ परफॉर्मेंस. तो जब तक आप सर्वाइव नहीं करते, हाउ वुड यू इंश्योर कि आप सही परफॉर्म भी करेंगे. ठीक है ना. तो कंपेटिटिव एडवांटेज कहते हैं उस सुपीरियॉरिटी को जो कि एक इदारा सर्विस के बाद कौन सा स्टेप होगा. मैं समझा हूँ, कुडन गेट. इस सर्विस की बात कर रहे हैं. टॉकिंग अबाउट दिस सर्विस. अच्छा, सर्वाइव. ओ आई एम सॉरी, सर्वाइव, एस यू आर वी आई वी ई, सर्वाइव. सर्वाइवल के बाद कंपेटिटिव पोजीशन, कंपेटिटिव पोजीशन के बाद कंपेटिटिव एडवांटेज. ये सीक्वेंस बनता है, ये नोट बेशक कर लें. सबसे पहली जंग होती है बका की जंग, जिसे कहते हैं द फाइट ऑफ सर्वाइवल. फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू सर्वाइव. Once you have survived, you have to look for competitive position. Once you have looked for competitive position, then you would go for competitive advantage. Okay? Survival means कि आपने कुछ ना कुछ profits earn करने, तभी आप survive करेंगे ना. अगर आप no profit, no loss पे जा रहे हैं, तो ultimately you will be out of the market. You will not survive. ठीक है, आप बड़ी जल्दी market से बाहर निकल जाएंगे, आप survive नहीं करेंगे. तो सर्वाइवल के लिए जरूरी है कि आपने अपने आप को थोड़ा सा सस्टेन रखना होता है. ओके, ठीक. टानी मैंने वो आई एक्चुअली जस्ट वर्ड सही नहीं पढ़ा मैंने. यू वर टॉकिंग अबाउट सर्वाइवल, आई रेड इट सर्वे. ओके, सो दैट इज हाउ यू ऑपरेट. माइकल पोर्टर कहते हैं कि ये कंपेटिटिव एडवांटेज गेन करने के या कंपेटिटिव पोजीशन को मुस्तहकम करने के बहुत सारे तरीके, उसमें से वो तीन तरीकों को जेनेरिक स्ट्रेटजीज कहता है. माइकल पोर्टर ये कहता है कि अगर आपने बका की जंग से बाहर आना है और अगर आपने अपनी कंपेटिटिव पोजीशन को स्ट्रॉन्ग करना है, तो कंपेटिटिव पोजीशन को स्ट्रॉन्ग करने के लिए आपको कुछ स्ट्रेटजीज अडॉप्ट करनी पड़ेंगी जो फिर आगे फ्यूचर में आपको कंपेटिटिव एडवांटेज देंगी. So you have to adopt some strategies that will allow you to be superior, that will allow you to be superior, okay? And that is where your competitive advantage will come. You will be superior than your competitors, you will be more far better than your competitors, okay? That is how it works, that is how it operates. In team strategies, for Michael Porter kehta hai cost leadership, डिफ्रेंसीशन एंड फोकस. पेपर में ये क्वेश्चन 9 मार्क्स का 2 दफ़ा आ चुका है. 9 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर में 2 दफ़ा आ चुका है इन तीन स्ट्रेटजीज के ऊपर. स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन, अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक. ठीक है जी.
So that is, I'm not going to talk about these strategies now. इस पे हम इंशाल्लाह बात फिर अगली क्लास में करेंगे. फिर इस पे थोड़ी सी डिबेट हमें एक्सटेंसिव करनी है. इसमें से सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन भी आ सकता है. सो ऑल्सो हैव टू प्रिपेयर यू पीपल हाउ टू अटेम्प्ट अ सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन फ्रॉम दिस टॉपिक. इस टॉपिक में से आपने सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन को कैसे अटेम्प्ट करना है, दैट्स ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. ठीक है, सो दैट इज़ हाउ वी आर गोइंग टू मूव अराउंड एंड मूव अबाउट. सो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए स्ट्रेटजी की अगर बात की जाए तो ये तीन स्ट्रैटेजीज आपको कंपेटिटिव एडवांटेज दे सकती हैं, प्रोवाइडेड कि आप इन्हें अप्रोप्रिएटली यूज़ कर रहे हैं, यूटिलाइज कर रहे हैं. इसके अंदर आपका कल आपका टेस्ट है. आई स्ट्रांगली रिकमेंड एवरीबॉडी शुड टेक द टेस्ट. कोई इशू हो टेस्ट में तो मुझसे कॉन्टैक्ट कीजिएगा. टेस्ट आपका क्लास टाइमिंग में होगा. यू विल डेडिकेट दिस वन आवर टू अटेम्प्ट द टेस्ट एंड आई विल बी गिविंग अ टाइम टू अपलोड द टेस्ट बैक ऑन LMS. उसके बाद अपलोड किए गए टेस्ट हैं वो फिर हम देखेंगे. टॉपिक्स मैं आपको बता चुका हूँ, कल भी दोबारा सुन लें. टॉपिक मैनेजमेंट स्किल्स फर्स्ट चैप्टर पेज नंबर 23 अप टू मैक्रो इकोनॉमिक फैक्टर्स पेज नंबर 50. ठीक है, नहीं ऑनलाइन ना हो बेशक, टेस्ट डाउनलोड कर लें LMS से. ऑनलाइन बेशक ना हो, लेकिन मैं भी अर्ज कर रहा हूँ कि क्लास की टाइमिंग को आपने टेस्ट को अटेम्प्ट करने में यूटिलाइज करना है. 50 मैक्रो इकोनॉमिक तक, आई गेस 50 ही है ना. ये है मैक्रो इकोनॉमिक. तो टेस्ट आपका जो है वो पेज नंबर 50 तक है. ठीक है, पेज नंबर 50 यहाँ तक है. ये माइक्रो इकोनॉमिक्स निकाल दें बीच में से, इसको क्या हो गया भाई, माइक्रो निकाल दें तो मैक्रो तक है यहाँ तक, हेयर 50 तक. ठीक है, यहाँ तक. यार मैं TA से डिस्कस करता हूँ, मार्क्स नहीं आंसर हो गए आपको, आई गेस हो जाने चाहिए अब तक. टेस्ट तो मार्क्स दे, मैंने रिव्यू भी कर लिए थे टेस्ट जो उसने मार्क किए थे. चले कल मैं TA से डिस्कस करता हूँ, देन आई लेट यू नो, डोंट वरी. ठीक जी, क्वेश्चन में अगर एनलिस्ट करने को कहा जा रहा है तो सिर्फ नाम लिखेंगे, लिस्ट बनाएंगे, एक्सप्लेनेशन नहीं देनी होती, नॉट एट ऑल. ठीक है, एनलिस्ट का मतलब ये है कि जस्ट गिव द नेम. ओके, जी मैनेजमेंट स्किल्स एंड इम्पैक्ट ऑफ इकोनॉमिक पॉलिसी. मैं चेक करता हूँ, आप अपना ये जो आप जो जिस टेस्ट का जिक्र कर रहे हैं ये आप मुझसे व्हाट्सएप पे शेयर कीजिएगा. आई विल सी के क्वेश्चन क्या था, मार्क्स क्यों कटे हैं आपके. देखिए मार्क्स पे भी डिपेंड करता है, एनलिस्ट का आ जा रहा है और क्वेश्चन चार मार्क्स का है तो फिर आप सिर्फ नाम पे रिलाई नहीं करेंगे, फिर आप एक लाइन एक्सप्लेन करेंगे. अगर चार पॉइंट्स हैं, दो नंबर का सवाल है, फिर आप सिर्फ नाम देंगे. आ रही ना बात समझ. यार मैं TA से भी डिस्कस करता हूँ. सर अगर ये टेस्ट आपको रिसीव हो गया जिसको आप मुझे बता रही है कि मार्क्स कटे थे, ये व्हाट्सएप पर हमसे शेयर कीजिएगा इसका स्क्रीनशॉट, तो आई वुड सी हाईएस्ट मार्क्स भी बता दूंगा. ये आप कल का टेस्ट देना, फिर सारे टेस्ट आपके मैं स्ट्रीमलाइन करता हूँ. ठीक है जी बेटा अनीसा. जी अनीसा, एन लिस्ट कहते हैं प्रोड्यूस द लिस्ट, मतलब एन का मतलब होता है साथ वर्ब अटैच कर रहे होते हैं ना, एन वी एन, एक वी एन दें, तो ई एन का मतलब है दैट इज यू आर अटैचिंग अ वर्ब, ये करें. वही मैं बता रहा हूँ ना कि एन लिस्ट ना वो एक साथ वर्बल साउंड ऐड कर देते हैं ना, कि ये अब करें एन लिस्ट द, ठीक है द फैक्टर्स. ठीक है, ये लिस्ट बनाएं, टू एन लिस्ट मीन्स कि लिस्ट बनाएं. फिर तो बेटा मार्क्स नहीं कटने चाहिए अगर थ्री मार्क्स के थे. चलो आई सी, जस्ट सेंड मी द स्क्रीन शॉट ऑन व्हाट्सएप, मैं देखता हूँ इसको. ठीक है, आई वुड डेफिनेटली सी टू इट. चलें फिर इंशाल्लाह आपसे मिलते हैं थर्सडे को. ठीक है, ओके, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़.